अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, ये गाड़ी है, स्टार्टिंग का प्रॉब्लम कर रही है। इसमें बना रहा हूँ, अभी आपको बताते हैं। देखें आप। ये अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि अभी आप सबने देखा कि ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई, तो अभी इसके बारे में आपको बताते हैं कि ये क्यों स्टार्ट नहीं हो रही और इसका आसान हल क्या है। तो ये वीडियो मैं अलग से रिकॉर्ड इसलिए कर रहा हूँ कि वहाँ पे शोर बहुत है, हो सकता है मेरी आपको बात समझ ना आए, इसलिए ऑडियो की मैं अलग से ऊपर डबिंग करूँगा और पूरी कोशिश करूँगा कि आपको मेरी बात की समझ आ जाए। तो ये चैनल मैंने नया शुरू किया है, पहले वाले चैनल में कुछ मसाइल आ गए थे। सब दोस्तों से गुजारिश है कि इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि मैं आपकी खिदमत में दोबारा पेश होता रहूं। और दूसरी बात ये कि आपको किसी किस्म का भी कोई सवाल पूछना हो, आप कमेंट्स में मुझसे पूछें, मैं इंशाल्लाह आपको उसका ज़रूर जवाब दूंगा। बिजली के साथ पावर का भी और गाड़ियों का भी, किसी किस्म का कोई मसला हो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं, मैं इंशाल्लाह आपको ज़रूर रिस्पॉन्ड करूंगा। और प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें, शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जी, ये गाड़ी डीजल है, तो सबसे पहले आपने चेक ये करना है कि आया इसमें गाड़ी में डीजल ठीक है। उसका ये तरीका है, ये लेफ्टी पंप है, इसको आप प्रेस करें, दो चार बार दबाने के बाद इसको हार्ड हो जाना चाहिए। अगर ये सख्त हो जाता है तो इसका मतलब ये है कि इसमें डीजल का प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद फिर हम इसको देखते हैं, इसके पंप के साथ एक स्विच होता है, यहाँ पे मैं कोशिश करता हूँ, ये थोड़ा गहरी जगह पे होता है आपको दिखाने की। इस पे आप हाथ रख के दूसरे आदमी को बोलें अंदर से स्विच ऑन ऑफ करने के लिए, तो इसमें से हल्की सी टिक की आवाज़ भी आएगी और ये आपको महसूस भी होगा कि इसके अंदर सोलेनोइड जो है वो काम कर रहा है। इसमें मैग्नेट स्विच होता है, ये वाल्व होता है डीजल का। तो ये अगर काम नहीं करता तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, पंप को डीजल नहीं मिलता। ये आप देख लें अच्छी तरह से, ये छोटा सा पंप के पीछे वाली साइड पे लगा होता है। तो ये मैं क्लिप निकाल के भी आपको दिखा देता हूँ। इसका तो इस क्लिप में ही प्रॉब्लम है, ये सामने नज़र आ रहा है, देखें आप, जैसे कि ये टूटा हुआ है। तो ये इसी की वजह से शायद स्टार्ट नहीं हो रही, क्योंकि ये इसमें करंट नहीं आ रहा। जब इसमें करंट आ रहा होगा, आप स्विच ऑन ऑफ करेंगे तो ये बाकायदा इसमें से टिक की आवाज़ आती है। तो ये क्लिप हम ठीक करके लगाते हैं, फिर देखते हैं गाड़ी क्या करती है। लेकिन ये EFI गाड़ी है, तो इसमें इलेक्ट्रॉनिक का बहुत ज़्यादा अमल दखल होता है। आम सादा डीजल गाड़ी का बहुत ईजी होता है काम, इसमें छोटे छोटे बहुत से नुकाइस आ जाते हैं। तो अभी हम इसको करते हैं स्टार्ट, फिर देखते हैं क्या होता है। ये तो जैसा कि आपने देखा, गाड़ी खैर ऑफ स्टार्ट हो चुकी है। तो उम्मीद है ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ अगर आपको पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं। अल्लाह, अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। चलें अभी आपको दोबारा से स्टार्ट करके दिखा देते हैं। मुझे ज़्यादा एडिटिंग वगैरह नहीं हो रही, असल में यहाँ काम शाम होता है ज़्यादा, तो मुझे वक्त कम मिलता है। तो बहरहाल मैं ये गाड़ी आपके सामने देखे स्टार्ट हो चुकी है। तो इंशाल्लाह मैं आइंदा भी इस तरह की आपके लिए मालूमाती वीडियो लेकर आता रहूँगा। अगर आपकी कोई डिमांड हो तो आप लोग प्लीज़ मुझे बताएं, मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा कि आपको उसका रिस्पांस करूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी हौसला अफजाई हो और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाता रहूँ। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।